Good morning, dear students. So today still we are in complex number, so we'll continue some more concepts in complex numbers. First of all, I would like to say those students who have submitted yesterday the assignment, it's very good. If you do practice like this way, definitely mathematics becomes your favorite and very easy subject here. So rest of the students who have not submitted, for them, try problems. If you are not getting, you can ask, correct? So with this note, I am going to start this complex numbers. So last day, what we discussed, modulus and argument of a complex number. I am taking some more problems in modulus and complex number, argument of a complex number. Look at this. First problem I am taking. Z is given, Z equals to minus 3 root 2 plus 3 root 2 I. Correct? We have to find modulus of Z and argument, which is theta. Correct? These two we have to calculate, modulus of Z and theta. So how we'll proceed for modulus Z? All of you know what we do, root under x square plus y square, x is here, minus 3 root 2 whole square plus what is y, this is 3 root 2 whole square, fine. Now you know what will happen after this, when you square it, this become 18 and plus 18, this is nothing but 36, so it will come 6 and it will take only positive value. Why? Because it is a distance from origin to that complex number. If I draw this in an argon plane, look at this. This complex x is negative, so somewhere here, which is minus 3 root 2 plus 3 root 2 I. Fine. तो ये complex second quadrant पे lie करेगा और ये जो distance है origin से, ये हमारा modulus होता है dear. ठीक है ना? ये जो distance r मैंने लिखा, this is modulus. Correct? R is your distance from origin. So this came 6. Now what we have to, next we have to find this theta. Ye theta along x axis. To question ko dekhne se immediate aap samajh jayenge ki jo angle jo hamara argument hoga wo more than 90 degree hoga. Kyunki aapne complex ko second pe represent kiya. This complex number is in second quadrant. Fine. To aap dekh rahe ho ye amount of rotation jo angle hai, it is crosses more than 90. Fine. तो ये सब confirmation when you draw these things in your argon diagram, तो आपको in advance पता रहता है कि यहाँ तक कि ये values होंगे, ये angle आ सकते हैं, ठीक है? चलिए, now we will move to the argument of this. So we have a formula theta, which is argument of z, we say amplitude of z or argument of z theta, which is tan inverse y by x. Y kya hai hamare paas dear? 3 root 2 and x it is minus 3 root 2. So we have now tan inverse minus 1 left. Aur humne aapko kya bola tha? Is minus 1 ko bhul jaiye. Tan inverse 1 mein alpha kya aa jayega dear? 45 degree or what you can say pi by 4. Theek hai? Alpha hamara pi by 4 ho gaya. Theek hai? अब हमें देखना है ये कॉम्प्लेक्स नंबर किस क्वाड्रेंट पे लाई कर रही है. सो लुक एट हियर, इट इज लाइंग इन सेकंड क्वाड्रेंट. और हम अपने चार्ट पे जाते हैं. चार्ट जो हमने प्रिपेयर किया था, अल्फा पाई माइनस अल्फा का चार्ट था ये, और ये क्या था, पाई प्लस अल्फा, और ये 2 पाई माइनस अल्फा. करेक्ट? ये हमारा चार्ट था कॉम्प्लेक्स के जब आर्ग्यूमेंट आप कैलकुलेट करते हैं. सो थीटा विल बी, this quadrant is lying in second quadrant, और second पे क्या होती है, pi minus alpha. So pi minus alpha क्या है अपना, pi by 4. So ये क्या बन गया dear, 3 pi by 4 is your argument. Fine. So I believe you understood modulus z कितनी हो गई. Modulus z we got 6. ठीक है, और argument कितना आ गया dear, theta is 3 pi by 4. Fine. Theta argument is 3 pi by 4. Okay.
सो ये मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट लास्ट क्लास में भी हमने डिस्कस किया था और आज भी मैं कुछ और प्रॉब्लम्स ले रहा हूँ, सो दैट इट विल कनेक्ट योर लास्ट लेक्चर एंड टुडेज लेक्चर, दोनों कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, एंड देन यू कैन सॉल्व सम मोर प्रॉब्लम्स. नाउ लुक एट दिस, वील गो टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम. आई बिलीव ये क्वेश्चन सभी को क्लियर हुआ. जेड डी वी थी माइनस थ्री रूट टू प्लस थ्री रूट टू वाई, करेक्ट. मॉडुलस जेड और थीटा चाहिए था, तो मॉड जेड अपने को रूट अंडर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर का फॉर्मूला है. आई बिलीव ऑल ऑफ यू रिमेंबर मॉड जेड इज रूट अंडर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. कब? जब जेड हमारा एक्स प्लस आई वाई होता है, ठीक है, या माइनस एक्स प्लस आई वाई कुछ भी हो. तो एक्स तो हमारा माइनस रूट थ्री रूट थ्री था, तो माइनस थ्री रूट टू स्क्वायर, एंड वाई हमारा क्या है, थ्री रूट टू थ्री टू स्क्वायर. तो रूट 36 आया, जेड केम 6, सो मॉडुलस हमारा 6 हो गया. आर्ग्यूमेंट जेड विच इज थीटा, उसके लिए फॉर्मूला है टैन इनवर्स वाई बाई एक्स. वाई इज थ्री रूट टू, एक्स इज माइनस थ्री रूट टू, सो लेफ्ट विथ टैन इनवर्स माइनस वन. और हमने आपको बोला था ये माइनस को भूल जाने का, टैन इनवर्स वन विच इज पाई बाई फोर, और वो अल्फा हो गया. और उसके बाद इस कॉम्प्लेक्स को देखना है कि ये किस क्वाड्रेंट पे लाई कर रही है. ये कॉम्प्लेक्स हमें किधर मिला, सेकेंड क्वाड्रेंट पे मिला. सेकेंड क्वाड्रेंट पे चार्ट क्या कहता है, पाई माइनस अल्फा, ठीक है. अल्फा क्या थी, पाई बाई फोर, सो आर्ग्यूमेंट क्या आ गई, पाई माइनस पाई बाई फोर विच इज थ्री पाई बाई फोर. फाइन, चलिए आई विल मूव टू आर नेक्स्ट प्रॉब्लम. उसमें भी हम मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट ही ढूंढेंगे. सी द नेक्स्ट क्वेश्चन इज जेड इक्वल्स टू माइनस वन माइनस आई, करेक्ट. ये है हमारा जेड, तो इसके हमें मॉड जेड चाहिए एंड एम्पलीट्यूड थीटा, करेक्ट. सो डेयर मॉड जेड फॉर्मूला है हमारे पास रूट अंडर एक्स स्क्वायर. एक्स यहाँ क्या है, माइनस वन स्क्वायर हो गया. वाई क्या है डेयर, यहाँ माइनस वन इसका स्क्वायर, करेक्ट. सो दिस इज नथिंग बट रूट टू, सो मॉडुलस जेड इज रूट टू. वॉट अबाउट थीटा, थीटा हमारा टैन इनवर्स y by x, y के आइडियर माइनस वन, x इज माइनस वन, सो दिस केम tan इनवर्स वन. tan इनवर्स ऑल ऑफ यू नो पाई बाई फोर, जिसको हमने आपने अल्फा बोलना है वो क्या आ गई, पाई बाई फोर. अब हमें इस कॉम्प्लेक्स नंबर को देखना है डियर, ये किस किस क्वाड्रेंट पे लाई करेगी. तो माइनस वन माइनस आई, इट विल लाई ऑन थर्ड क्वाड्रेंट, करेक्ट. ये थर्ड क्वाड्रेंट पे लाई करेगी यहाँ पे समवेयर. तो आर्ग्यूमेंट आप x एक्सिस से देखो, इट इज़ क्रॉसिंग मोर देन 180. देखो ये एंगल होगी आर्ग्यूमेंट, ये मोर देन 180 हो रही है, ठीक है ना. ये अगर कॉम्प्लेक्स माइनस वन माइनस आई है यहाँ, ठीक है. तो चार्ट को रिकॉल करेंगे, चार्ट में क्या था, अल्फा पाई माइनस अल्फा, दिस इज पाई प्लस अल्फा, एंड दिस इज टू पाई माइनस अल्फा फोर्थ में. तो कॉम्प्लेक्स लाइंग इन थर्ड क्वाड्रेंट, सो पाई प्लस अल्फा वी विल टेक. सो theta is now pi plus theta, क्या है अपना argument of z है, argument of z या amplitude of z, pi plus pi by 4 which will be 5 pi by 4 or you can say 225 degree. fine, go through कीजिए. देखिए कुछ important चीज़ों को बिल्कुल ध्यान में रखना है dear, कि जो यहाँ पे अल्फा यहाँ पे बनाई गई, देखो ये माइनस माइनस कैंसिल होकर टैन इनवर्स वन आया. अल्फा हमारा क्या आया डियर, पाई बाई फोर, बट पाई बाई फोर इज नॉट अ राइट आंसर हियर. क्यों, कैसे पता लगेगा, ये पता लगेगा आप इस कॉम्प्लेक्स को देखेंगे. ये कॉम्प्लेक्स नंबर इज लाइंग इन थर्ड क्वाड्रेंट, तो क्वाइट नेचुरल है कि 45 डिग्री तो होगी नहीं एक्स एक्सिस से इस कॉम्प्लेक्स को तक पहुंचने के लिए, इतने अमाउंट ऑफ डिग्री रोटेट करनी होगी. तो दिस इज दिस लाइंग इन थर्ड क्वाड्रेंट, एंड थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा जो ये चार्ट है, जो उसको आपने हमने बोला है चार्ट, आप अच्छे से लर्न रखिए. चार्ट ने क्या सजेस्ट किया, पाई प्लस अल्फा, सो पाई प्लस पाई बाई फोर केम फाइव पाई बाई फोर. और इट लुक्स लाइक ऑल्सो कि दिस कॉम्प्लेक्स इट इज लाइंग इन थर्ड क्वाड्रेंट, क्वाइट नेचुरल the angle should be more than 180. So this came 225 degree or 5 pi by 4. Fine. So this way we can calculate modulus,
एंड आर्ग्यूमेंट ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर। एक और सिचुएशन देखते हैं मॉडुलस और कॉम्प्लेक्स आर्ग्यूमेंट का। विल राइट वन मोर प्रॉब्लम, लुक एट दिस। वी हैव वन मोर प्रॉब्लम। जेड इक्वल्स टू 1 plus 7i upon 2 minus i whole square. Find modulus z, correct, and argument of z ya theta boli. Argument z bol sakte hain or you can say theta. In dono ki value chahiye. Theek hai? So we'll start with solution. Fine, look at this. So सबसे पहले डियर z को हमें x plus i y फॉर्म में लाना होगा, तो 1 plus 7i upon 2 minus i whole square, this is your z. Now we have to expand, whole square को ब्रेक करेंगे हम और फिर rationalize करेंगे उसके conjugate से, a square plus b square minus 2ab, correct? फिर value देखिए 1 plus 7i upon 4 minus 1, 3, 3 minus 4i it came. अब आप फिर इसके conjugate से 3 plus 4i से multiply divide कर लेंगे, fine. यही तरीका है x plus i y बनाने का, all of you have seen in so many last 9 to 10 videos में हमने यही किया है, conjugate से rationalize करना. So now 1 plus 7i into 3 plus 4i, डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, a प्लस आई बी, ए माइनस आई बी, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, करेक्ट फॉर्मूला. नाउ यू मल्टीप्लाई दिस, 3 प्लस 4i प्लस 21i, दिस इज 21i एंड ये हो गया माइनस 28. डायरेक्ट लिख दिया मैं 7i into 4i, 28i square, i square minus 1, so it becomes minus 28, and this is 25. So finally, ye aa gaya hame minus 25, aur ye plus 25i upon 25. Ab aap isko separate karein, to ye this is going to be minus 1 and plus i, theek hai? This is came into a plus ib form. तो ये जो एडिशनल काम होता है, इसलिए ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है? एग्जाम के ये प्रॉब्लम है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये इस तरह के क्वेश्चन आते हैं. ये आपसे दो दो काम करवा लें. पहले तो जेड को आपने सिंपलेस्ट फॉर्म में डाला, ठीक है, माइनस वन प्लस आई, करेक्ट. और फिर जब ये जेड आ गया, देन वी स्टार्ट डूइंग आर मॉड जेड एंड वट एवर इट इज दैट वी हैव टू कैलकुलेट. सो अब हम यहाँ से मॉड जेड पे आते हैं. मॉड जेड क्या हो जाएगा, x इज माइनस वन एंड y इज वन, सो दिस इज माइनस वन स्क्वायर एंड प्लस वन स्क्वायर, ठीक है? सो दिस इज नथिंग बट रूट टू. मॉडुलस जेड हमारा रूट टू आ गया, सो मॉडुलस जेड की वैल्यू इट केम रूट टू. नाउ नेक्स्ट इज आर्ग्यूमेंट ऑफ दिस. सो थीटा जो आर्ग्यूमेंट है वो फॉर्मूला क्या है, टैन इनवर्स वाई. वाई क्या आइडियर यहाँ, वन. एक्स क्या है, माइनस वन. तो ये हो गया टैन इनवर्स माइनस वन, ठीक है? तो टैन इनवर्स माइनस वन, फिर अल्फा यहाँ पे क्या हो जाएगा डियर, पाई बाई फोर. माइनस को भूल जाएंगे आप. अब आप कहाँ जाएंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर को देखेंगे. ये कॉम्प्लेक्स नंबर कहाँ लाइक कर रही है, सेकेंड क्वाड्रेंट में. माइनस वन प्लस आई सेकेंड क्वाड्रेंट पे है ये, तो ये अमाउंट ऑफ एंगल होगी एक्स एक्सिस से, करेक्ट. ये डिग्री बनाएगी तो ये 90, मोर देन 90 होना ही है. तो इस क्वाड्रेंट पे चार्ट क्या कहता है, चार्ट को वापस कॉल कीजिए अल्फा, और ये होती है पाई माइनस अल्फा, ठीक है? सो थीटा यहाँ पे क्या हो जाएगा डियर, आर्ग्यूमेंट पाई माइनस अल्फा, विच इज पाई माइनस पाई बाई फोर. This is nothing but 3 pi by 4. So argument came 3 pi by 4.
फाइन, सो आई बिलीव यू अंडरस्टूड दिस प्रॉब्लम. समझ के लो, मेजर काम हमारा ये जेड इक्वल्स टू एक्स प्लस आई वाई बनाने में टाइम कंज्यूम हुआ. देन मॉडलस इज सिंपल, मॉडलस रूट अंडर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है. एंड देन थीटा वी हैव टैन इनवर्स वाई बाई एक्स, करेक्ट, जिससे हमें टैन इनवर्स माइनस वन मिला. और फिर मैं इस माइनस वन को भूलना है, टैन इनवर्स वन क्या होता है, पाई बाई फोर, जिसको आपने अल्फा बोलना होता है. अब हम इस कॉम्प्लेक्स नंबर को देखें, तो ये कॉम्प्लेक्स, ये नहीं देखना है, देखना हमें ये है, इससे नहीं देखना, ये तो ए प्लस आई बी में है ही नहीं. दिस इज योर ए प्लस आई बी ना, दिस वन, तो ये हमें सेकेंड क्वाड्रेंट में रिप्रेजेंट दिख कर रहा है, और सेकेंड में चार्ट क्या कहता है, पाई माइनस अल्फा. सो पाई माइनस पाई बाई फोर, थ्री पाई बाई फोर. फाइन डियर, सो दिस एग्जाम्पल ऑल्सो अगेन मेक यू यू नो कॉन्फिडेंट और परफेक्ट वाइल फाइंडिंग ऑफ मॉडलस जेड एंड आर्ग्यूमेंट जेड. सो वट एवर एग्जाम्पल आई एम डूइंग, दीज एग्जाम्पल्स आर वंस इट केम इन एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम एज वेल एज इन योर टेक्स्ट बुक और इन योर कॉलेज एग्जाम, ये सब ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है. तो ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस होनी चाहिए, जहाँ पे देखो एक्स्ट्रा काम रहता है, ए प्लस आई बी बनाना इसको, करेक्ट, इसको ए प्लस आई बी बना के फिर मॉडलस और आर्ग्यूमेंट कैलकुलेट करना. सो आई थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड दिस प्रॉब्लम, फाइन. चलिए एक नेक्स्ट प्रॉब्लम पे आते हैं. वहाँ भी हमने क्या करना है, मॉडलस और आर्ग्यूमेंट ही कैलकुलेट कर लेते हैं. वो भी एक सम देख ले जहाँ पे मॉडलस और आर्ग्यूमेंट ही कैलकुलेट करेंगे. इसको भी क्वेश्चन है डियर, दिस आई एम टेकिंग फ्रॉम, लुक एट दिस, जेड इक्वल्स टू वन प्लस थ्री आई अपॉन वन माइनस टू आई, ठीक है. फाइंड टू आई इट इज, फाइंड मॉड जेड एंड एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड ऑफ जेड कर लीजिए या आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड कर लीजिए या फिर थीटा कह लीजिए, ठीक है, द मीनिंग इज सेम. सो विल स्टार्ट सॉल्विंग. अब आप, आई बिलीव आई हैव यू ऑल एनफ स्मार्ट टू डू सच प्रॉब्लम, सो विल डू नाउ. जेड इक्वल्स टू, फर्स्ट ऑफ ऑल इस कॉम्प्लेक्स को हमने ए प्लस आई बी में फॉर्म करना है, ठीक है. इसके लिए आप सभी को पता है, इसके कॉन्जुगेट से, डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट से आप मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं. फाइन, नाउ यू मल्टीप्लाई वन प्लस टू आई प्लस थ्री आई प्लस सिक्स आई स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, करेक्ट, ए प्लस आई बी इंटू ए माइनस आई बी. ऑलवेज रिमेंबर ए प्लस आई बी इंटू, मैं फिर से लिख रहा हूँ, मैं हर बार लिखूँगा सो दैट इतनी बार लिखने के बाद आपको लगेगा सर इतनी बार लिखते हैं क्यों नहीं हम लोग, हमें लर्न हो रहा है, तो ये लर्न हो ही जाएगा. ए प्लस आई बी इंटू ए माइनस आई बी इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. नाउ सी वॉट इज गोइंग टू बी न्यूमरेटर देन, वन, सिक्स आई स्क्वायर इज माइनस सिक्स, ये हो गया डियर अपना माइनस फाइव, और ये आ गया प्लस फाइव आई, ठीक है. नीचे क्या आ गया, फाइव, इसको ओपन किया तो ये आ गया माइनस वन और ये आ गया प्लस आई. अब इस कॉम्प्लेक्स को देख ले कहाँ पे है, आई बिलीव दिस इज ऑल्सो इन सेकेंड क्वाड्रेंट, माइनस वन प्लस आई, तो इसकी भी अमाउंट, एंगल जो होगी मोर देन 90 होगी. चलिए इसका मॉड जेड निकाल लें, वेरी सिंपल, रूट अंडर माइनस वन स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर, क्योंकि एक्स वन है और वाई वन है, सो दिस इज गोइंग टू बी रूट टू. आर्ग्यूमेंट कर लें थीटा, विच इज टैन इनवर्स वाई बाई एक्स, वाई हमारा वन है, एक्स माइनस वन है, सो डियर इस ये आ गया टैन इनवर्स माइनस वन. फिर यहाँ पे डियर हमने अल्फा क्या ले लेना है, माइनस वन को भूलिए, वन करिए, तो अल्फा हमारा पाई बाई फोर होगा, टैन इनवर्स माइनस वन आएगा, तो इसको आपने टैन इनवर्स वन ट्रीट करना. टैन इनवर्स वन पता है, टैन में वन किसकी वैल्यू होती है, पाई बाई फोर की, तो
तो ये हमारा अल्फा हो गया। ठीक है, अब हमें क्या देखना होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर की लोकेशन, तो ये सेकंड क्वाड्रेंट पे आ रही है। फिर हमें क्या कॉल करना होता है, चार्ट अपना, अल्फा, पाई माइनस अल्फा, पाई प्लस अल्फा थर्ड पे, और फोर्थ पे 2 पाई माइनस अल्फा। ये कॉम्प्लेक्स हमारा लाई कर रहा है सेकंड पे, तो यहाँ क्या होगा, पाई माइनस अल्फा। सो थीटा इक्वल्स टू पाई माइनस पाई बाई 4, अल्फा इज पाई बाई 4, सो दिस केम 3 पाई बाई 4। सो आर्ग्यूमेंट हमारा क्या आ गया डियर, 3 पाई बाई 4। ठीक है, सो एम्पलीट्यूड और आर्ग्यूमेंट और थीटा विच केम 3 पाई बाई 4, और मॉडुलस हमारा क्या आ गया, √2। ठीक है, सो आई थिंक देख रहे हो हर एक कॉम्प्लेक्स नंबर कहीं ना कहीं इसी चार क्वाड्रेंट में फॉल कर रही है, और आपको पता है आपके पास चार्ट पड़ी हुई है, चार्ट से आप अल्फा तो आपको एनी हाउ माइनस नहीं देखना है। ठीक है, जो भी अंदर पड़ा, टैनवर्स 1 पड़ा, टैनवर्स √3 पड़ा, उसके लिए एंगल है अपने पास, और फिर आप इस चार्ट को फॉलो करते हैं, हाँ, और ये चार्ट फॉलो किया एंड यू हैव द आंसर करेक्ट। और मैंने एक सिचुएशन ऐसे भी बोली थी जब वो एंगल नहीं आए, जैसे मान लो टैन इनवर्स 4 आ गया, तो ये तो एंगल है नहीं, तो आपको सीधा है टैन इनवर्स 4 लिख देना है, और कॉम्प्लेक्स नंबर देख भी लेना है कि किस क्वाड्रेंट पे है। अगर वो सेकंड पे है तो पाई माइनस टैन इनवर्स 4 कर दीजिएगा। ठीक है, थर्ड पे है तो पाई प्लस टैन इनवर्स 4 कर दीजिएगा। फोर्थ क्वाड्रेंट पे कॉम्प्लेक्स है तो 2 पाई माइनस टैन इनवर्स 4। ठीक है, आपको वो लोकेशन जरूर देखना है। ठीक है ना, तो ये मैं एडिशनल जो बोल रहा हूँ ये आपके कभी कभी सम में होता है जब 1, 2, 3, 4 ऐसे वैल्यूज आ जाए टैन इनवर्स के अंदर, करेक्ट। चलिए, तो आई बिलीव ये हमने कुछ मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट के सम किए, आप जरूर अच्छे से कर पाएंगे। मैं यहाँ पे कुछ सम दे रहा हूँ जो आप होमवर्क करके ऑल ऑफ यू कैन शो हियर। ठीक है, ये कुछ सम्स जो मैं होमवर्क दे रहा हूँ उसको आप आज करें, क्लास के बाद व्हेन यू फिनिश योर वॉचिंग वीडियो गो थ्रू दीज प्रॉब्लम्स। क्वेश्चन है, फाइंड मॉडुलस एंड आर्ग्यूमेंट और यू कैन से एम्पलीट्यूड और थीटा फॉर ऑफ द फॉलोइंग कॉम्प्लेक्स नंबर्स इसको मैं ए कर दे रहा हूँ। ठीक है, अब हमारे पास एक 4-5 क्वेश्चन दिए जाएंगे जो आपको होमवर्क में करना है। फर्स्ट क्वेश्चन आई एम टेकिंग जो आपको होमवर्क में लगना है, जेड इक्वल्स टू √3 माइनस √3। इसका मुझे अपने को क्या चाहिए, मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट। क्वेश्चन नंबर टू आई एम टेकिंग फ्रॉम, लुक एट दिस, क्वेश्चन इज 1 plus z equals to 1 plus 2i upon 1 minus 3i। ठीक है, इनके मैं आंसर्स भी लिख दूंगा सो दैट आप आंसर्स चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 इज z equals to -16 upon 1 plus i √3। ठीक है, ये क्वेश्चन लिया मैंने आपको और इनके आंसर्स में लिख दूं सो दैट वंस यू सॉल्व तो आपको आइडिया हो जाएगा डियर। ठीक है, चलिए मैं इसके आंसर्स यहाँ लिखता हूँ। ये 3 क्वेश्चन के मॉड और आपको क्या निकालने हैं, आर्ग्यूमेंट। आंसर्स मैं लिख दूं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाएगा, देख लेता हूँ एक मिनट, इट इज 1/√2 है इसका मॉडुलस। ठीक है, 1 बाई
पहले मॉडुलस लिख रहा हूँ 1 बाई रूट टू और आर्ग्यूमेंट उसके बाद लिख रहा हूँ 3 पाई बाई 4, ठीक है। दिस इज फॉर क्वेश्चन टू। क्वेश्चन थ्री का लिख दूँ आंसर, क्वेश्चन थ्री इज मॉडुलस इज 8 और इसकी आर्ग्यूमेंट है 2 पाई बाई 3, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का आपके पास अगर देखी जाए तो मॉडुलस क्या हो जाएगी, 3 + 3 √6, ठीक है, दिस इज √6 और इसका थीटा जो होगा वो समवेयर आप कैलकुलेट करना, वो दिस इज गोइंग टू बी -1 π/4 और ये कॉम्प्लेक्स लाई करेगी किधर, फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो π 2π - π/4 दैट इज 7π/4, करेक्ट। तो मैंने आपको आंसर भी हिंट दे दिया, तो ये सारे थीटा हैं और ये मॉडुलस है, पहले वाले मॉड जेड की वैल्यू और ये थीटा है, ये मॉड जेड है एंड दिस इज थीटा, ठीक है। सो दीज थ्री आंसर्स यू हैव टू फाइंड, करेक्ट। ये आंसर्स हो गया, व्हेन यू सॉल्व तो आप ये आंसर्स जरूर मैच कर लेंगे। सो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कॉपी कर लीजिए, मैं एक 2 मिनट में पानी पीता हूँ। यस डियर स्टूडेंट्स, आई बिलीव आपने कॉपी कर लिया, आंसर्स भी कॉपी कर लिया होगा और स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है। चलिए अब मैं कॉम्प्लेक्स नंबर के मॉडुलस एंड आर्गुमेंट के बाद एक इसी से मिलता जुलता कंसेप्ट होता है जिसको कहते हैं पोलर फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। उसमें कुछ नहीं करना है, जब आर्गुमेंट और मॉडुलस निकालने आ गया तो वो आपको क्लियर समझ में आएगा, ठीक है। द टॉपिक इज पोलर फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर, फॉर कॉम्प्लेक्स नंबर, नंबर्स कह सकते हैं। ये क्या होती है बेसिकली, पोलर फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर। सी ये जो पोलर वर्ड है ये पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है, जैसे कार्टेशियन सिस्टम ऑल ऑफ यू नो एक्स वाई, करेक्ट, उसी तरह मैथमेटिक्स में एक पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम होती है, ठीक है। तो पोलर कोऑर्डिनेट, जैसे ये एक्स वाई है तो पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में इस एक्स वाई को आर कॉमा थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, आर कॉमा थीटा से, आर इसकी ये डिस्टेंस होती है और ये एंगल थीटा होती है, यानी कार्टेशियन को हम पोलर में कोऑर्डिनेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये और भी इसकी ज़्यादा डिटेल जो है मैं आपको स्ट्रेट लाइन में सिखाऊंगा, फॉर टाइम बीइंग आप ये समझिए कि एक्स और वाई कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है, तो उसी तरह पोलर कोऑर्डिनेट, पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम होती है, पोलर कोऑर्डिनेट जो आर कॉमा थीटा से रिप्रेजेंट होती है। यहाँ पे आर होती है डिस्टेंस उस पॉइंट की ओरिजिन से और थीटा होती है एंगल अलोंग एक्स एक्सिस टू दैट पॉइंट, सिंस कॉम्प्लेक्स नंबर इज अ पॉइंट, ठीक है। तो अब आपको ऐसा लग गया कि ये थीटा एम्पलीट्यूड है और आर अपना मॉडुलस है, तो अगर मुझे किसी कॉम्प्लेक्स का थीटा और मॉडुलस मिल गया तो आई कैन राइट पोलर फॉर्म। तो व्हाट इज गोइंग टू बी पोलर फॉर्म, पोलर फॉर्म क्या कैसे लिखी जाती है वो देखिए। पोलर फॉर्म ऑफ जेड इक्वल्स टू इफ एक्स प्लस आई वाई इज अ कॉम्प्लेक्स, सो द पोलर फॉर्म पी एफ लिख देता हूँ मैं, पी एफ इज पोलर फॉर्म इज आर ब्रैकेट देंगे कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा, वेयर दिस इज इन ब्रैकेट, वेयर आर इज मॉडुलस मॉड जेड है एंड थीटा इज एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड ऑफ जेड। एंड आई नो ऑल ऑफ यू नो हाउ टू कैलकुलेट मॉडुलस एंड हाउ यू विल कैलकुलेट एम्पलीट्यूड, ऑल ऑफ यू नो, ये तो आपने कई प्रॉब्लम्स में अभी प्रीवियसली देख लिया। तो हमें
कुछ नहीं करना है, मॉडुलस निकालना उस कॉम्प्लेक्स का, और क्या निकालना होता है, एम्पलीट्यूड। जब ये दोनों निकल आया, इस फॉर्म में हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे, करेक्ट। दिस इज व्हाट अ पोलर फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ठीक है। सो आइए, अब इस कंसेप्ट को जब आपको समझ में आ गया, कुछ नहीं करना, ये तो एक खाका बना हुआ, एक कैसे है ना कि एक ब्लॉक्स बने हुए, ब्लॉक के अंदर आर निकाल लो, थीटा निकाल लो और डाल दो, तो आपकी पोलर फॉर्म क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। लेट्स से कोई कॉम्प्लेक्स नंबर ले लेते हैं और उसका पोलर फॉर्म हम ड्रॉ कर लेंगे। तो लेट्स से मैंने जेड इक्वल्स टू माइनस वन माइनस आई ले लिया, ठीक है, एंड इसका हमें पोलर फॉर्म चाहिए। तो आपने पहले सबसे पहले क्या क्या कैलकुलेट करने होंगे डियर, इसका हमें पोलर फॉर्म चाहिए। तो सबसे पहले मॉड जेड कैलकुलेट की जाएगी, जो आर होगा एंड विच इज नथिंग बट माइनस वन स्क्वायर प्लस माइनस वन स्क्वायर। सो ये अपने को क्या दे देगा, रूट टू, ये आ गया आर हमारा। अब आप एम्पलीट्यूड पे जाते हैं, अभी हमने जस्ट एम्पलीट्यूड किया है थीटा, थीटा विच इज टैन इनवर्स वाई बाई एक्स, वाई क्या है हमारा माइनस वन, एक्स है माइनस वन, सो ये मिल गया टैन इनवर्स वन, ठीक है, जो हमारा अल्फा होगा एंड वो क्या होगा पाई बाई फोर, करेक्ट, अल्फा हमने पाई बाई फोर ही लेना है। अब इस कॉम्प्लेक्स को देखते हैं, ये कॉम्प्लेक्स नंबर कहाँ पे लाई कर रही है, दिस इज लाइंग इन थर्ड क्वाड्रेंट, ठीक है, माइनस वन माइनस आई है ना, ये एक्स भी नेगेटिव वाई भी नेगेटिव, तो क्वाइट नेचुरल है ये 180 प्लस ही होगा इसका एम्पलीट्यूड। तो थीटा, थीटा इज पाई प्लस, चार्ट में अपने को थर्ड में क्या है पाई प्लस अल्फा, पाई प्लस अल्फा क्या है पाई बाई फोर, सो दिस इज फाइव पाई बाई फोर, करेक्ट, ये आ गया फाइव पाई बाई फोर थीटा, ठीक है ना। चार्ट में देखो आप, चार्ट में ये थर्ड क्वाड्रेंट में क्या था, पाई प्लस अल्फा, ये अल्फा, ये पाई माइनस अल्फा और ये टू पाई माइनस अल्फा, थर्ड पे क्या होती है पाई प्लस अल्फा, ठीक है। ये मैं बार बार इन सब चीज़ों को क्यों एलोबरेट कर रहा हूँ कि सो दैट आपके ब्रेन सेल में जाके बैठ जाए, ठीक है, कि निकले ही नहीं, ऐसा वो बैठ जाए, ठीक है। चलिए अब मैं इसके पोलर फॉर्म को लिख दूं, पोलर फॉर्म ऑफ जेड, पोलर फॉर्म ऑफ जेड, आर, आर इज रूट टू कॉस, ब्रैकेट दीजिए, दिस इज ब्रैकेट, एक मिनट इसको इरेज करके ठीक से दिखाऊं आपको। सो आर, आर ये हो गया डियर, ब्रैकेट हमारा कॉस थीटा, तो कॉस कॉस पाई पाई बाई फोर प्लस आई साइन फाइव पाई बाई फोर, ठीक है। दिस इज योर पोलर फॉर्म ऑफ दिस कॉम्प्लेक्स नंबर, जेड इक्वल्स टू माइनस वन माइनस आई को पोलर फॉर्म में ये लिखते हैं, रूट टू कॉस फाइव पाई बाई फोर प्लस आई साइन फाइव पाई बाई फोर। आप पोलर से कॉम्प्लेक्स नंबर भी आ सकते हैं, कैसे, आपको पता है 5 पाई बाय 4 की वैल्यू, साइन पाई पाई 5 पाई बाय 4 की वैल्यू, उसको आप कैलकुलेट कीजिए, देखिए आपको माइनस वन माइनस आई मिल जाएगा, तो आंसर भी आपका चेक हो जाएगा कि आपने सही लिखा है पोलर फॉर्म ऑफ, और मॉडुलस डियर रूट टू आएगा, जो आपको मॉडुलस की बहुत सिंपल पार्ट है मॉडुलस निकालना, रूट अंडर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। सो आई बिलीव ये पार्ट समझ में आया सबको, पोलर फॉर्म, अगर आप एम्पलीट्यूड और मॉडुलस निकालते हैं तो पोलर फॉर्म बिकम्स वेरी सिंपल, एंड पोलर फॉर्म याद रखना है आपने क्या होगी, आर इंटू कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा, वेर आर इज मॉडुलस एंड थीटा इज एम्पलीट्यूड या आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड, ठीक है। चलिए सो सभी कॉम्प्लेक्स नंबर को हम पोलर फॉर्म में डाल सकते हैं, फाइन, Why not? We'll take one more example. एक और example देख लेते हैं. Look at this. एक और question ले ले, जिसको हमें polar form में elaborate करना है. ठीक है? So I'm taking one problem. Form this in a polar form. Question है हमारे पास ये. Z equals to. ठीक है? This is minus one. जेड इक्वल्स टू माइनस वन, इसको मुझे पोलर फॉर्म में लिखना है, करेक्ट। तो पहले यू हैव टू राइट इन पोलर फॉर्म ऑफ दिस,
पोलर फॉर्म, ठीक है, पोलर लिखी दो, पोलर फॉर्म लिखना है, करेक्ट। सो पहले मॉड जेड निकाल लेंगे, मॉड जेड जो अपना आर होगा माइनस वन का स्क्वायर प्लस जीरो स्क्वायर, वाई जीरो है सो दिस इज वन, मॉड जेड वन आ गया। थीटा देख लें एम्पलीट्यूड, टैन इनवर्स, टैन इनवर्स वाई, वाई क्या है जीरो, एक्स क्या है माइनस वन, सो टैन इनवर्स जीरो क्या होती है डियर, जीरो, और ये क्या हुई अल्फा, ठीक है, ये भी अल्फा हो गई। अब मैं इस कॉम्प्लेक्स नंबर जेड इक्वल्स टू जो माइनस वन प्लस आई जीरो है, जेड क्या है हमारा माइनस वन प्लस आई इंटू जीरो, तो ये किस क्वाड्रेंट पे लाई करेगी, समवेयर इन सेकेंड क्वाड्रेंट, क्योंकि एक्स नेगेटिव है और वाई जीरो है, तो अगेन इट विल लाई इन सेकेंड क्वाड्रेंट, और सेकेंड क्वाड्रेंट पे क्या होता है पाई माइनस अल्फा, ठीक है। सो थीटा इक्वल्स टू पाई माइनस अल्फा क्या है हमारा जीरो, सो इट विल लेफ्ट विथ पाई, तो आर्ग्यूमेंट क्या आ गई पाई। तो मैं पोलर फॉर्म लिख दूँ इस जेड का, सो पोलर फॉर्म ऑफ जेड विच इज माइनस वन इज इक्वल्स टू आर क्या आया है वन, वन इंटू कॉस थीटा विच इज पाई प्लस आई साइन थीटा विच इज पाई, ठीक है, दिस इज व्हाट पोलर फॉर्म, वन लिखो या नहीं लिखो बात एक ही है। अब आप देखो चाहो तो आंसर कैसे चेक करोगे, कॉस पाई क्या होता है, अगर मैं इस सोचूं कि इसके आंसर को चेक करूं क्या हमारा ये आंसर बराबर है, तो आप कैसे कर लेंगे, कॉस पाई अपने को पता है कॉस पाई इज माइनस वन, साइन पाई पता है आपको जीरो, साइन पाई साइन टू पाई सब क्या होती है जीरो होती है, तो देखो आप ये क्या हो जाएगी माइनस वन लेफ्ट, ये रह जाएगा ना जेड इक्वल्स टू, दिस इज द क्वेश्चन। सो आई बिलीव पोलर फॉर्म यू अंडरस्टूड, करेक्ट। तो ऐसे जब आपको मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट आप कैलकुलेट करते हो, सो पोलर फॉर्म बिकम्स वेरी सिंपल। व्हाट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर, द फॉर्मेट आर इंटू कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा, दैट यू डोंट हैव टू फॉरगेट। पोलर फॉर्म ऑफ एनी कॉम्प्लेक्स नंबर, क्या हमने बोला, पोलर फॉर्म ऑफ एनी कॉम्प्लेक्स नंबर ऑफ एक्स प्लस आई इज रिटन एज आर कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा, वेर आर इज मॉडुलस एंड थीटा इज एम्पलीट्यूड, जो आप इतने देर से प्रैक्टिस कर ही रहे हो, एम्पलीट्यूड ऑफ जेड, एम्पलीट्यूड और मॉडुलस निकालना। सो ये हमारा पोलर फॉर्म का सेगमेंट था डियर, करेक्ट। सो मैं एक इसके अंदर दो क्वेश्चन आपको होमवर्क बना दूँ, ठीक है, जो आप दो क्वेश्चन का पोलर फॉर्म भी निकाल लेंगे। उधर मैंने तीन क्वेश्चन दिया आपको होमवर्क में, ये इस पोलर फॉर्म का दो क्वेश्चन आप निकालेंगे। राइट द पोलर फॉर्म ऑफ द गिवन कॉम्प्लेक्स नंबर, गिवन कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ठीक है। सो आई टेक सम एग्जाम्पल डियर, मैं कुछ एग्जाम्पल ले लेता हूँ जिसका आपने क्या करना है पोलर फॉर्म लिखना है, राइट द पोलर फॉर्म ऑफ द गिवन कॉम्प्लेक्स नंबर्स। पहला ले लेता हूँ जेड इक्वल्स टू वन अपॉन वन प्लस आई, ठीक है, इसका पोलर फॉर्म लिख के दिखाना है। क्वेश्चन टू ले ले रहा हूँ डियर, जेड इक्वल्स टू, जेड इक्वल्स टू वन प्लस टू आई अपॉन वन माइनस थ्री आई, ठीक है, थ्री आई, इनके आंसर्स में लिख दू सामने आंसर्स। पहले पहला का आंसर है डियर वन बाय रूट टू कॉस सेवन पाई बाई फोर प्लस आई साइन सेवन पाई बाई फोर, ठीक है, ये फर्स्ट का आंसर है। सेकेंड का आंसर लिख लीजिए, सेकेंड का आंसर है दिस इज गोइंग टू बी वन बाई रूट टू, ठीक है, कॉस थ्री पाई बाई फोर
3 pi by 4 plus I sine 3 pi by 4. This is sine. ठीक है, सो ये दो क्वेश्चन के आप पोलर फॉर्म निकालेंगे एंड रेस्ट आप अपने टेक्स्ट बुक में भी देख के सम्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं. ठीक है, सो दीज टू एंड अनदर थ्री इट बिकम्स 5 क्वेश्चन इज होमवर्क. और आगे भी देखते हैं, अगर 2-4 क्वेश्चन और भी मिलेगा सो दैट वी विल देयर ऑल्सो वी विल प्रोवाइड यू अनदर 5 क्वेश्चन और 2-3 क्वेश्चन वट एवर इट इज. ठीक है, सो क्विकली इस होमवर्क को कॉपी कर लीजिए या स्क्रीनशॉट निकालिए क्विकली. फाइन डियर, सो आई बिलीव आप ऑल ऑफ यू हैव कॉपीड इट. आंसर्स भी आपने कॉपी कर लिए हैं, तो सॉल्व करके पोलर फॉर्म में इसको आप रिप्रेजेंट करेंगे एंड यू सेंड योर होमवर्क. ठीक है, नाउ इसके अंदर मैं एक एडिशनल इसमें ऐड करूंगा इस पोलर फॉर्म को ही. लुक एट दिस, दिस इज नोन एज आइलर फॉर्म. पोलर फॉर्म को आइलर फॉर्म में भी कन्वर्ट किया जाता है. आइलर फॉर्म बेसिकली होती है ई टू द पावर आई एक्स. कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ये होता है डियर कॉस एक्स प्लस आई साइन एक्स. ठीक है, ये आइलर फॉर्मूला भी होता है, दिस इज नोन एज आइलर फॉर्मूला. अगर ई टू द पावर माइनस आई एक्स है तो ये हो जाएगा क्या डियर, कॉस माइनस एक्स. क्या होती है कॉस माइनस एक्स, इज पॉजिटिव कॉस एक्स. और साइन माइनस एक्स क्या हो जाएगी, माइनस, तो ये बन जाएगा कॉस एक्स माइनस आई साइन एक्स. ये फॉर्म होती है आइलर को, आइलर फॉर्म कहते हैं. अब जो हमारा किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का पोलर फॉर्म जब हम लिखते हैं, लेट्स से हमने जेड इक्वल्स टू 1 प्लस आई एक कॉम्प्लेक्स है. ठीक है, इसका हमने अगर पोलर फॉर्म लिखा, पहले आपको मॉड जेड चाहिए सो विच इज आर, वो आ जाएगा रूट टू. अब इसका हमें क्या चाहिए, थीटा चाहिए एम्पलीट्यूड, तो वो हो जाएगी डियर टैन इनवर्स वाई बाई एक्स 1/1. तो अल्फा हमारा वाई बाई 4 हो जाएगा. और ये कॉम्प्लेक्स फर्स्ट क्वाड्रेंट पे है तो चार्ट में क्या मिल रहा है अपने को, चार्ट में फर्स्ट क्वाड्रेंट में अल्फा ही रहता है. सो थीटा हमारा मीन्स एम्पलीट्यूड जो होगी वो वाई बाई 4 ही हो जाएगी. ठीक है, तो आर मिल गया, थीटा मिल गया, तो पोलर फॉर्म ऑफ दिस ऑफ जेड, यू कैन से ऑफ जेड इज रूट टू इंटू कॉस पाई बाई 4 प्लस आई साइन पाई बाई 4 लिख दिया मैंने. पोलर फॉर्म तो रेडी हो गया. अब यहां से हम इस आइलर फॉर्मूला को कनेक्ट करते हैं. इस रिजल्ट को मैं रूट टू इंटू आई टू द पावर आई पाई बाई 4 लिख सकता हूँ. देखो आप फॉर्मूला में ई टू द पावर आई एक्स क्या कहता है, कॉस एक्स प्लस आई साइन एक्स. सो क्या मैं इस रूट टू को तो मैंने ऐसे ही रखा, कांस्टेंट है यहाँ. ये कॉस पाई बाई 4 प्लस आई साइन पाई बाई 4 को आइलर फॉर्म में कैसे लिखा, ई टू द पावर आई, आई इज कंपल्सरी देयर, एक्स. एक्स क्या होती है, ये एंगल. ठीक है, सो एक्स यहाँ क्या है, पाई बाई फोर. सो ई टू द पावर आई पाई बाई 4. तो इसको हम आइलर नोटेशन कहते हैं. ठीक है, क्योंकि आप कई कॉम्पिटेटिव बुक में देखोगे तो ये आइलर नोटेशन में भी लिखा हुआ होता है. ठीक है, तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझिए. जैसे हमारा कोई एक कॉम्प्लेक्स, एक मैं पोलर फॉर्म और ले रहा हूँ, जैसे पोलर फॉर्म ऑफ एक जेड का मैंने ले लिया, लेट से रूट थ्री इंटू कॉस 7 पाई बाई 4 प्लस आई साइन 7 पाई बाई 4. दोनों थीटा सेम होगा, ऑलवेज रिमेंबर, एक्स एक्स या थीटा, इट इज ऑलवेज सेम, कभी डिफरेंट नहीं होगा. यहाँ 7 है तो यहाँ भी 7 ही होगा. इसको आपने क्या लिखना है, रूट थ्री ई टू द पावर आई
इंटू 7π/4, ये पावर में होगा डियर, ठीक है। तो इस बड़े से नोटेशन जो कॉस एक्स प्लस आई साइन एक्स है, इतने को आप आइलर फॉर्म में इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है, ई टू द पावर आई 7π/4 में। फाइन, तो मुझे लगता है कि ये आइलर फॉर्म का नोटेशन क्लियर हुआ सभी को। दिस इज इम्पॉर्टेंट, समझ के लीजिए, क्योंकि एक मैंने क्वेश्चन दिया था आई टू द पावर आई की वैल्यू क्या होगी, ठीक है ना, याद आ रहा है आप लोगों को। मैंने एक संडे को एक क्वेश्चन दिया था, व्हाट इज गोइंग टू बी द वैल्यू ऑफ आई टू द पावर आई। अब हम इस लेवल पे पहुंच चुके हैं, इस क्वेश्चन का आंसर हम डिस्कस कर सकते हैं। फाइन, चलिए, आइलर फॉर्म इज क्लियर, ई टू द पावर आई एक्स को आप कॉस एक्स प्लस आई साइन एक्स लिखते हैं। जब पोलर फॉर्म बना हो तो आप इसको आइलर में डाल सकते हैं और आइलर को इस कॉस एक्स प्लस आई साइन एक्स में लिख सकते हैं। चेक कर लीजिए, अच्छे से गो थ्रू कीजिए, थोड़े नए नए टर्मिनोलॉजी है तो आप टर्मिनोलॉजी को सीखिए, देखिए वीडियो को अच्छी तरीके से समझिए। हाँ, इस पोलर फॉर्म में से ये रूट को नहीं कुछ करना, रूट आपका एज इट इज एज रहेगा, इसका जो मॉडुलस रूट थ्री है दिस विल बी एज इट इज एज। पोलर फॉर्म किसका चेंज होगा, ये कॉस एक्स प्लस आई साइन एक्स जो है वो हो जाएगा ई टू दी पावर आई एक्स, एक्स यहाँ क्या है पाई बाय फोर, यहाँ क्या एक्स है 7π/4, सो ई टू दी पावर आई इंटू 7π/4। फाइन, सो दिस इज नोन एज आइलर्स नोटेशन, मतलब पोलर फॉर्म हुआ, पहले कोई जेड कॉम्प्लेक्स नंबर थी, जेड इक्वल्स टू एक्स प्लस आई वाई, तो उसका पहले पोलर फॉर्म रेडी हुआ, वो आ गया आर कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा। फाइन, फिर इसका आइलर फॉर्म आ गया आर इंटू ई टू द पावर आई थीटा, थीटा है ना यहाँ पे, ठीक है, आई साइन थीटा ये, ठीक है, सो आर ई आई थीटा। सो जेड इज कॉम्प्लेक्स नंबर, फिर उसका पोलर फॉर्म आपने सीखा और उसको फिर आइलर फॉर्म में भी कन्वर्ट कर लिया। सो अब तक आपने ये सब चीज़ें क्लियर कर लिया, एंड आई बिलीव ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड ऑल दीज थिंग व्हाट वी डिस्कस टिल हियर। नहीं समझ में आ रहा है तो फिर से एक बार वीडियो देखो, जो जो बातें मैं स्टेप वाइज बोल रहा हूँ उसको केयरफुली सुनो, करेक्ट, कान में ईयरफोन लगा के समझो, कहीं कॉर्नर में बैठो, कॉपी पेन लेके बैठो, और तब जो जो स्टेप्स मैं लिख रहा हूँ उसको आप अच्छे तरीके से लिखिए, एंड देन क्रॉस चेक भी कीजिए जब आप सुन लेते हैं वीडियो। फाइन, सो आई बिलीव ये आइलर फॉर्म का नोटेशन क्लियर हुआ आपका। हमने थोड़ी देर पहले पोलर फॉर्म के लिए आपको दो होमवर्क भी दिया है, वो आपने नोट डाउन कर लिया। फिर मैंने आइलर फॉर्म को प्रोड्यूस रिप्रेजेंट कराया यहाँ पे, ये इंट्रोडक्शन हो गया आइलर फॉर्म का, ई टू द पावर आई एक्स, ई टू द पावर माइनस आई एक्स, ठीक है, अंडरस्टूड। ये आपने पोलर फॉर्म लिखा कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा, ये आ गया ई टू द पावर आई थीटा, माइनस भी हो सकता है अगर माइनस रहा तो। लेट्स से अगर मैं एक पोलर फॉर्म ऑफ जेड ऐसे लिखा, टू ऑफ कॉस 3π/4 माइनस आई साइन 3π/4, ठीक है, ऐसे लिखा है, तो इसका आइलर फॉर्म क्या होगा, 2 इंटू ई टू द पावर माइनस आई इंटू 3π/4। देखो, इसको वापस आइलर में ले जाओगे तो कॉस माइनस थीटा पॉजिटिव कॉस थीटा, और आई साइन माइनस थीटा आ गया माइनस, ठीक है, तो ये जो माइनस है ये यहाँ पे आ जाएगा, ये जो प्लस है वो प्लस ही रहता है, ये ई टू द पावर आई 7π/4। सो दिस इज 2 इंटू ई टू द पावर माइनस आई इंटू 3π/4। फाइन, सो आपने प्लस का भी समझ लिया और माइनस वाले का भी आइलर फॉर्म समझ लिया, ठीक है, लुक एट दिस, क्लियर, क्लियर डियर, आई बिलीव अब तक यहां तक सारी बातें आपको समझ में आ गई अच्छे से, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे की सेगमेंट जो है दैट वी विल डिस्कस, जो हमारा बड़ा इम्पॉर्टेंट सा सेगमेंट है पूरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, ये बड़ा यूजफुल है ये एरिया, वो उसको हम डिस्कस करेंगे, उसको कहते हैं क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी, ठीक है। सो इन नेक्स्ट वीडियो वी विल सी
क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी, ये क्या होता है, उनकी प्रॉपर्टीज एंड एवरीथिंग वी विल डिस्कस। सो यहाँ तक आप सारे सेगमेंट को गो थ्रू करो, पोलर फॉर्म, ठीक है, आइलर फॉर्म, देन एम्पलीट्यूड, मॉडुलस, ये सारे तीन चार बातें जो डिस्कस की गई है, इसको आप दो बार वीडियो देख के क्लियर कीजिए, ठीक है। और वो जो होमवर्क दिया है मैंने, तीन और दो पाँच, पाँचों सम आप करेंगे, ठीक है। सो नाउ आई एम मूविंग इन योर नेक्स्ट लेसन, इट इज इन योर टेक्स्ट बुक इज एक्सरसाइज 1.4। और आप घर पे टेक्स्ट बुक है तो उस पर से सारे सम्स बनाइए, जो अ डाउट होता है यू कैन पोस्ट इन व्हाट्सएप सो दैट आई कैन प्रोवाइड यू द सोल्यूशन। टेक्स्ट बुक को पैरेलल आप सॉल्व करें, मिसलेनियस हो या फिर एक्सरसाइज का हो, कहीं से भी प्रॉब्लम हो। मैं एक पार्ट में वरीड हूँ कि कोई बच्चे क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, केवल होमवर्क दिखा देते हैं, दैट्स इट। सर्च सम क्वेश्चन ऑल्सो डियर, क्वेश्चन भी ढूंढो, पाथ फाइंडर या आर एस अग्रवाल की मैथमेटिक्स एनडीए की बुक खरीदो और उससे प्रैक्टिस शुरू कर दो। डोंट वेट कि ट्रेनिंग होगा तब जाके हम एनडीए का प्रिपरेशन करेंगे, टुडे ऑनवर्ड्स यू स्टार्ट प्रिपेयरिंग एनडीए, अंडरस्टूड। तो आर एस अग्रवाल की मैथ्स मिलती है या पाथ फाइंडर की बुक मिलती है एनडीए की, उसको स्टार्ट कर दीजिए और साथ में ये जो टॉपिक चल रहा है उसके टॉपिक पैरेलल उनके भी प्रॉब्लम्स बनाइए, ठीक है। चलिए, सो वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो, वी विल स्टार्ट आर नेक्स्ट टॉपिक विच इज नोन एज क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। मीनवाइल ऑल ऑफ यू गो थ्रू दिस सेगमेंट, ठीक है, अच्छे से इस वीडियो को देखो, डाउट हो तो पूछो।